to understand tense. We will study three types of tense in detail. One is present tense, past tense, future tense. And to understand present tense, I am going to tell you that present tense is slightly complicated. Why it is complicated? Because for the present tense, the rules are different for different subjects. So I am going to tell you the present tense different rules for two groups of nouns. Sentence में अगर he, she, कोई एक person का नाम आता है और it आता है तो rules अलग है. और अगर present tense में subject they, we, I और you है तो rules अलग है. So when you study present tense, you have to study rules for two groups. This is the first group, this is the second group. Will you remember this? Yes. So present tense we will study for both the groups. Agar aisa hoga to rules kya hai, aisa hoga to rules kya hai. So let's start first present tense ke char types hai. Kitne types hai? Char. Usme se pehla type hai ye. Iska naam hai simple present tense. Kya naam hai? Simple present tense. So simple present tense is when you have to describe something which is happening generally, frequently, daily. जो चीजें हम रोज करते कोई उसका पर्टिकुलर टाइम नहीं है लेकिन होता है. क्या होता है? रेगुलरली, जनरली, फ्रीक्वेंटली, ऐसी चीजों को हम लोग सिंपल प्रेजेंट टेंस में बोलते हैं. सो एग्जाम्पल, ही गोज टू स्कूल. सो ही गोज टू स्कूल कौन सा टेंस है? प्रेजेंट टेंस. लेकिन कौन सा टाइप है? सिंपल प्रेजेंट टेंस. और ये ही अगर है तो ऐसे लिखेंगे ही गोज टू स्कूल, लेकिन अगर दे होगा तो फिर हम लिखेंगे दे गो टू स्कूल. तो देखा फर्क रूल का, क्या डिफरेंस है रूल्स में. हियर द रूल इज डिफरेंट, हियर द रूल इज डिफरेंट. यू कैन सी दैट बोथ आर सिंपल प्रेजेंट टेंस, बट इन दिस केस व्हाट वी डू इज वी एड एस और ई एस टू द वर्ब. वर्ब में क्या एड करना पड़ता है इसमें? एस या ई एस एड करना पड़ता है डिपेंडिंग ऑन द वर्ब. यहां पे वर्ब क्या है? गो. गो में क्या लगाना पड़ा? ई एस. सो ही गोज सिंपल प्रेजेंट टेंस. शी गोज. किसी का नाम ले लीजिए विशाल. विशाल किसी एक पर्सन का नाम है. अगर एक पर्सन है तो गोज. द ओल्ड मैन एक आदमी है. द लेडी गोज. कोई भी है सिंगल नाम रहे प्रोनाउन रहे यू विल राइट व्हाट? एस और ई एस फॉर द एस के साथ. दिस नीड्स टू बी साइलेंट. Just calls, you know how to do it. Next is here, this group. In this group, you will not add S or ES. Isme aapko S ya ES add. So, in present tense, we need to understand the rules for he, she, name or it, and for they, we, I, and you. Simple present tense becomes he goes. Continuous? He is going. So he is going. Continuous means the action is still going on. It is not completed yet. So present continuous tense means the action is still continuing. It has not completed. So jo cheeze chal rahi hoti hai. Like for example, right now, I am teaching you. So I can say I am teaching English. Because it is still going on. Clear everyone? Next tense is perfect tense. What is the next tense? Perfect. Present perfect tense. What is a present perfect tense? Perfect tense means the action has completed. Pura hone ke baad mein jo bolte hai usko bolte hai perfect. Perfect means completed. Perfect means completed. To ye kaam agar ho gaya pura, he goes. जनरल है. ही इज गोइंग, जा रहा है.
Now he has gone. गया, हो गया, पूरा हो गया, एक्शन पूरा हो गया. लेकिन प्रेजेंट टेंस क्यों? क्योंकि अभी अभी हुआ है. इन कॉन्टेक्स्ट विद द पर्सन टॉकिंग इट हैज हैपेंड जस्ट नाउ. अभी हुआ है इसलिए वो प्रेजेंट टेंस है, लेकिन पूरा हो गया. आर यू गेटिंग? इसमें क्या आ गया? इसमें क्या आ गया? हैज. वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड इज हैज. एंड व्हेन यू यूज हैज यू यूज द थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब वी थ्री बोलेंगे. इसको क्या बोलेंगे? वी थ्री. वी थ्री क्या होता है? सी एवरी वर्ब हैज थ्री फॉर्म्स. वन इज द प्रेजेंट फॉर्म. प्रेजेंट फॉर्म मीन्स जस्ट द वर्ब. गो, गो, गो इज वॉट? फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब. जो वर्ब है पहला स्पेलिंग उसका जो रहेगा जैसे का तैसा. दैट इज कॉल्ड द फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब गो. व्हेन यू यूज इट इन द पास्ट टेंस वेंट. गो का सेकेंड फॉर्म क्या है? वेंट. और थर्ड फॉर्म जो होता है वो पार्टिसिपल बोलते हैं. उसको क्या बोलते हैं? पार्टिसिपल फॉर्म. ये पार्टिसिपल फॉर्म इधर यूज करते हैं. किसमें? पार्टिसिपल ऑलवेज कम्स विद जनरली विद हैज के साथ आता है. तो हैज के साथ वर्ब गो का क्या है? गॉन. क्या है? गो, वेंट, गॉन. तो इसमें क्या आएगा? गॉन आएगा. तो परफेक्ट टेंस में हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है. और इसलिए परफेक्ट टेंस सबको नहीं आता. मैनी पीपल मेक मिस्टेक इन दिस टेंस. व्हाई? बिकॉज दे डोंट नो वी थ्री. दे डोंट नो वी थ्री. थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब मालूम नहीं होता. तो जैसे ईट. ईट का पास्ट टेंस क्या है? एट. ये तो मालूम है. लेकिन थर्ड फॉर्म ईटन. ये आना चाहिए. तो ये थर्ड फॉर्म पार्टिसिपल फॉर्म कहाँ यूज होता है? परफेक्ट टेंस में. किसके साथ? हैज के साथ. लेकिन हैज कब आएगा? ओनली फॉर ही शी समबडी एंड इट. इफ आई वी एंड दे यू रहेंगे तो इसमें हैज नहीं आएगा. क्या आएगा? सो दिस इज द डिफरेंस. इन दिस ग्रुप वी यूज हैज. इन दिस ग्रुप वी यूज हैव. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. व्हेन टू यूज हैज, व्हेन टू यूज हैव. हैव और हैज का फर्क क्या है? कब यूज करते हैं? समझ में आया सबको? और मोस्ट इंपॉर्टेंट, हैज के साथ वर्ब का कौन सा फॉर्म आएगा? थर्ड फॉर्म आएगा. अगर इधर तुमने मिस्टेक की तो भैया क्लियर हो गया परफेक्ट टेंस. और लास्ट है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस. प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस कुछ नहीं है. इसमें हैज के ही आगे क्या लगा दो? बीन और गोइंग. आईएनजी लगाना है. इधर क्या आएगा? ही हैज बीन गोइंग. इधर क्या आएगा? दैट हैव बीन गोइंग. नाउ व्हेन इज दिस टू बी यूज्ड? वेरी इंपॉर्टेंट. व्हेन यू लर्न ग्रामर यू शुड नो व्हेन टू यूज दिस. सो व्हेन विल यू यूज दिस? जनरल. बोलो जनरल. दिस When the work is going on. When the action is still going on. Action has completed. But you know what is this? This is a very unique tense. अगर तुम इसमें देखोगे तो ing आ रहा है. तो ये थोड़ा continuous के जैसा है. Continuous के जैसा है. So ये भी action चल रही है. But इसका use होता है when the action is being carried out from a certain period. कितने देर से चल रहा है ये तुमको अगर बताना है तो फिर ये बताओ. Are you understanding? जैसे I will tell you. I am teaching English. ये कौन सा हो गया? नहीं, जनरल नहीं. I am teaching English बाबा. अभी पढ़ा रहा हूं. ये तो कंटिन्यूस है. अभी मेरा लेक्चर चल रहा है ना. I am teaching English grammar. I am teaching tense. I am teaching tense. तो अभी पूरा हुआ क्या? No. क्या ये? Continuous. अभी मैं लेक्चर लेके बाहर जाऊंगा 5 बजे. Perfect. अब मैं उसको क्या बोलूंगा? कैसे बोलूंगा? कैसे बोलूंगा? I teached. नहीं, teached नहीं होता है. I have taught. Teach का थर्ड फॉर्म क्या है? Taught. तो मैं जब बाहर जाऊंगा 5 बजे मैं मैडम को बोलूंगा क्या? I have taught tense. Tense पढ़ाने का काम मेरा पूरा हो गया.
समझ में आया? अब ये कब यूज करूंगा? अगर तुमको पता है कि मैं तो इंग्लिश बहुत सालों से पढ़ा रहा हूँ, तो ये ग्रामर मैं तुमको पढ़ा रहा हूँ, मैंने ऐसा ग्रामर बहुत सारे बैचेस को पढ़ाया है, हर साल पढ़ाता हूँ, तो अब मुझे ऐसा बोलना है कि मैं 25 साल से पढ़ा रहा हूँ, 25 years, तब मैं ये यूज करूँगा। वही अभी जो है वही दे रहा हूँ, आई हैव बीन टीचिंग ग्रामर सिंस 25 years, समझा? ये यूज करने का कब समझ में आया? व्हेन यू हैव अ पर्टिकुलर टाइम, बहुत इट कुड बी शॉर्ट टाइम आल्सो। अभी मेरा 25 इयर्स ग्रामर पढ़ा रहा हूँ, लेकिन कोई चीज ऐसे जैसे बारिश सुबह से हो रही है, बारिश हो रही है, मान लो बारिश हो रही है, इट इज रेनिंग, इट इज रेनिंग, लेकिन अगर सुबह से बारिश हो रही है मुझे बोलना है तो समझा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यू शुड नो विच टेंस यू शुड यूज फॉर व्हाट। क्या हो गया उसको? व्हाई इज इट सो डिस्टर्ब एवरीवन? क्लियर एवरीवन? आर यू फोकस्ड हियर? यस। आर यू फोकस्ड हियर? सो राइट डाउन, कंप्लीट इट। दिस इज द प्रेजेंट टेंस। I have completed 4 types of present tense. Yeah, I told him actually to sit in the corner. Can you shift this heighted? I was telling him to sit in corner. Just I made him sit in the corner. In case of past tense, you only use have. You only use. Clear everyone? Yes. So how do you difference, how do you see the difference in the present tense and past tense? First we use the he went, V2, then ing with past tense, and here had with V3. So past tense for this group and for this group, rules are same. You don't have to make two groups now. I'm just trying to show you. प्रेजेंट में अलग था, पास्ट में नो नीड, जस्ट दिस V2 ING V3 विथ हैड। नाउ व्हाट कैन यू गेस फॉर द प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस? व्हाट विल बी द सेंटेंस? हैड में बीन लगाओ, ही हैज बीन गोइंग टू स्कूल, और इसमें दे हैड बीन गोइंग टू स्कूल। नाउ You can write past tense. You don't have to make two groups. You can write all. क्या लिख सकते हो तुम? All. सब के लिए एक ही तरह के rules हैं। कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, दो groups. अगर बनाने हैं फिर भी, if you want to make two groups, you can. अभी बनाने को किन्हों को चलेगा? You can write. I के साथ के बहुत ज़्यादा है। हाँ? I के साथ? बहुत ज़्यादा है। Was. I was. आई में क्या? हाँ, आई में वॉज आएगा ना, वो तो हेल्प। देखो, हेल्पिंग वर्ब जो है वो सोच समझ के यूज करने का, इम्पोर्टेंट क्या है? आई एन जी, आई एन जी आ रहा है ना, बस उससे फोकस। सो दिस इज द 4 टाइप्स ऑफ पास्ट टेंस रूल्स। फ्यूचर टेंस अगेन 4 टाइप्स। Which are the 4 types? Simple future, बोलो। Simple future, future continuous, future perfect, and future perfect continuous. Again, don't look into the two groups. Rules are same for all. No need for two groups. I have made two groups, but you can focus on just one group. Rules सबके लिए same है. Simple. क्या आएगा? Will. वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, लेकिन उसके साथ में क्या आएगा? विल। विल लगाने से फ्यूचर टेंस हो जाता है, बस कुछ नहीं करना है, बस विल लगाओ। ही विल गो, कंटिन्यूअस करना है। ही विल बी, ही विल में क्या बी लगा के आएंगे? दिस इज कंटिन्यूअस। इजी? विल गो, सिंपल।
विल बी गोइंग परफेक्ट टेंस में अगेन विल तो कॉमन है विल सब में कॉमन है सिर्फ इसमें क्या आएगा हैव और वास आएगा वी थ्री नेक्स्ट इमेजिन गेस करो तुमको सब पैटर्न तो मालूम पड़ गया सिर्फ इसमें विल लगा दो बस सब जगह पर कोई ही विल हैव बीन गोइंग चलो देखो फ्यूचर टेंस दिस इज फ्यूचर टेंस टेंस नाउ इफ यू रिमेंबर दिस टेबल देन यू कैन सॉल्व एनी क्वेश्चन बट यू हैव टू रिमेंबर द रूल्स So we will start solving some questions and I will teach you the technique how to solve the question and what is expected in your exam. In your exam you can expect questions like this. For example, here is a question from 12th standard board exams. This is the same grammar for 12th standard, okay? Remember this. This is a question from 12th standard English paper. What is the question? He, they have given a verb in bracket and they say he learned English for 5 years but he can't even read a newspaper. Or bracket mein diya hai present perfect. Toh aise question aata hai. Rewrite in. Kya aata hai question? Rewrite in. Present perfect continuous. Yani ye sentence ko aapko isme karna hai. Kisme convert karna hai? Present perfect continuous. So, कौन बताएगा आंसर रेज योर हैंड यस यू वॉन्ट इट परफेक्ट कंटिन्यूअस परफेक्ट कंटिन्यूअस में आई एन जी आता है कंटिन्यूअस में तो क्या आएगा लर्न का Has been learning English. बाकी का कुछ नहीं चाहिए बाकी पे ध्यान मत दो सेंटेंस कितना भी लॉन्ग होने दो योर फोकस शुड बी ओनली ऑन द वर्क बस ये आपका आंसर है ये क्वेश्चन है ये आंसर है आगे डॉट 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 क्लियर लिखो क्वेश्चन और आंसर ऐसे ही लिखो डॉट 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 चलेगा We are just learning the technique to solve the questions. So this was one of the question. How to solve? So how we will use the proper correct form of the verb that we are learning. And therefore you should first check which tense do we want. Kaun sa tense banana hai? Uske hisab se वर्ब के फॉर्म्स में चेंज होंगे रिटर्न एवरीवन यू हैव टू इंक्रीज योर स्पीड राइटिंग स्पीड प्लीज So always pay attention to the question. What is asked? करना क्या है? कौन से टेंस में करना है? Next question. Everyone, just read the question first. Modern engineering is solving the problem. इसको करना है किसमें रीराइट इन प्रेजेंट परफेक्ट टेंस एनीवन रेज योर हैंड लेट मी सी हाउ मेनी ऑफ यू कैन डू इट आप बोलो मॉडर्न इंजीनियरिंग हैज सॉल्व द प्रॉब्लम ये जो है कौन सा टेंस है कंटिन्यूअस प्रेजेंट कंटिन्यूअस करना क्या है
प्रेजेंट परफेक्ट। प्रेजेंट में परफेक्ट में क्या आएगा? हैज़। मॉडर्न इंजीनियरिंग में हैज़ आएगा। ये इट वाला कैटेगरी है ना? हाँ, मॉडर्न इंजीनियरिंग हैज़ सॉल्व्ड द प्रॉब्लम। करेक्ट। सिंगुलर नाउन सिंगुलर रहता है तो हैज आता है, हैज। प्लूरल होगा तो हैव आता है। सो इसका आंसर हो जाएगा इस सॉल्विंग की जगह पे हैज सॉल्व। I expect more students to be active in the class and give answers. Only these two children are giving answers. That's not fair. You guys should also participate. Otherwise, why are you here? I have taught you also and them also. सबको same पढ़ाता हूँ मैं। तो अलग से कुछ नहीं पढ़ाया। Okay. Next question. I was working for Anil for almost a month. करना क्या है? करना क्या है? Past perfect continuous. Past perfect continuous tense. Okay. I had worked for Anil for almost. ओके, गुड अटेम्प्ट, बट कंटिन्यूअस करना है। कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस मतलब आएंगे आएगा। हैड बीन, देखो कंटिन्यूअस करना है मतलब आएंगे आएगा ही आएगा, और परफेक्ट भी चाहिए, हैड आएगा और बीन आएगा। डोंट गेट एंग्री ओवर लिटिल थिंग, नॉट गुड। इतने गुस्से से नहीं देखना तुम्हारे क्लासमेट, छोटी छोटी बात पे गुस्सा नहीं करते, अच्छा नहीं होता पर्सनलिटी के लिए। ऑलवेज हैव अ काम माइंड, शांत दिमाग से रहने का, अपने आसपास के लोगों से चिढ़ के बात नहीं करनी, जो आदत बन जाती है हमारी। क्वेश्चन नंबर 4, द मार्शल लेड अ स्क्वाड्रन अगेंस्ट जापानीज आर्मी। पास्ट परफेक्ट टेंस करना है। इसमें वर्ब क्या है? वर्ब क्या है? वर्ब क्या है? लेड। लेड इज द पास्ट टेंस ऑफ लीड। ये V2 है, V2। हाँ, यस, यस, यू हैव टू जस्ट एड हैड, और लेड का V3 भी लेड ही है। V3 ऑल्सो लीड, लेड, लेड। लेकिन स्पेलिंग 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 आएगा LEED, हैड लेड, नहीं नहीं सॉरी, हैड लेड, स्पेलिंग इज लेड, LED। द मार्शल हैड लेड अ स्क्वाड्रन अगेंस्ट द जापानीज आर्मी, बन गया पास्ट परफेक्ट टेंस। बन गया क्या? पास्ट परफेक्ट टेंस।
पूरा मत लिखो सेंटेंस बच्चों, आप पूरा लिख रहे हो क्या? हैड लेड डॉट डॉट डॉट, व्हाई यू राइटिंग अगेन द होल सेंटेंस? क्वेश्चन में पूरा आ गया ना, अभी यहाँ पे सिर्फ हैड लेड लिख के डॉट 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 दे दे। नेक्स्ट क्वेश्चन रहने दो, ये फिफ्थ दिख रहा नहीं, वही वही फिफ्थ वाला दिख नहीं रहा है, दैट्स ओके, आई विल जस्ट स्किप इट। प्लेटो रोड मेनी बुक्स, पांच नंबर जगह छोड़ दो, पांच नंबर ऐसे ही कोई दूसरा सेंटेंस कर लेंगे बाद में, छह नंबर डायरेक्ट छह नंबर। प्लेटो रोड मेनी बुक्स, पास्ट परफेक्ट टेंस, पास्ट परफेक्ट टेंस। पास्ट है, हैड परफेक्ट, हैड हैड आएगा, हैड प्लेटो हैड रिटर्न, प्लेटो हैड रिटर्न, राइट का थर्ड फॉर्म वी थ्री, राइट का पार्टिसिपल है रिटर्न, राइट का पार्टिसिपल है रिटर्न। तो प्लेटो हैड रिटर्न मेनी बुक्स, बन गया पास्ट परफेक्ट। रेडी नंबर सेवन, इससे छोटा क्वेश्चन हो नहीं सकता। आई लाइक, नहीं जिसने कभी आंसर नहीं दिया है कोशिश करो आप। आई हैड बीन गुड, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, आई हैड बीन लाइंग, लेकिन स्पेलिंग आना चाहिए ना, आई हैड बीन लाइंग। यहाँ पे आई एल आई ई लाई, लाइंग पे आई जी आएगा तो ऐसा आएगा, लाइंग ही यूज करो, सॉरी आई हैड बीन लाइंग, वाई नहीं वाई नहीं, आई एल आई ई, प्लीज यूज दिस लाइंग, L I E I N G, स्पेलिंग चेंज होगा ना रे, कुछ वर्ड्स में ऐसे स्पेलिंग चेंज हो जाता है। सो अभी यहां पे आपने इसको क्या करना है, एवरीवन L Y I N G करना है, क्या करना है लिखो दोनों, चेंज क्या या आई आई करो, चेंज करो मैंने पहले तुमको आईएनजी फॉर्म सिखाया, हैड बीन लाइंग ऐसा होता है, लेकिन वो बदल जाता है एल वाई हो जाता है, तो आंसर में यही लिखो, यही लिखो एल एल वाई आई। रेडी नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, जर्नी ऑफ माय लाइफ हैज बीन चैलेंजिंग, हियर द क्वेश्चन इज डिफरेंट, द क्वेश्चन इज आइडेंटिफाई द टेंस, व्हाई सो मेनी, डोंट गिव द आंसर, डोंट गिव द आंसर, रेज योर हैंड, let me see how many of you actually know the answer. Present perfect continuous, right answer, present perfect continuous. अरे बाबा वो मैंने स्पेलिंग चेंज करवाया है, वो स्पेलिंग चेंज करके ही लिखना है।
lie is a different unique verb है वो ing लगाते वक्त उसका spelling बदल जाता है. So the answer is present perfect continuous. ऐसा भी आ सकता है एग्जाम में, identify the tense. The hermit lived in a small hut. The hermit lived in a small hut. Yes. Right on. The hermit had been living. क्या आ जाएगा? Had been living. Had been living. इसमें भी आईएनजी लगाते वक्त ई निकल गया ना, स्पेलिंग में चेंज हो गया. उधर भी लाइन भी ऐसे ही होता है, लेकिन वाई आ जाता है अक्षर. नेक्स्ट, रेडी एवरीवन. द हर्मिट हैड बीन लिविंग इन अ स्मॉल हट. सो आई थिंक नाउ यू हैव गॉट कॉन्फिडेंस. अभी तुम कोई भी क्वेश्चन कर सकोगे. एम आई राइट? यस. एक और करते हैं. आई विल जस्ट आस्क यू टू कन्वर्ट दिस. जर्नी ऑफ माई लाइफ हैज बीन चैलेंजिंग. इसको तुम बनाओ फ्यूचर कंटिन्यूअस. फ्यूचर कंटिन्यूअस. फ्यूचर कंटिन्यूअस. फ्यूचर कंटिन्यूअस. बोलो. करेक्ट. जर्नी ऑफ माई लाइफ, इसकी जगह पे विल आएगा, बी आएगा. विल बी चैलेंजिंग. विल बी कंटिन्यूअस टेंस है. विल बी चैलेंजिंग. फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस. That's it. We have practiced enough. You can practice more questions from the notes. You can open the topic notes, tense, solve all the questions. Now I am starting the next grammar, that is change the voice. Thank you.